हाय एवरीवन वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो पुणी थे आपण मानक आउ गोटे वीडियो रे आपनको स्वागत। सो आज आम ओडिशा जियोग्राफी रो पार्ट 8 आज कवर करबा जेमथरे हम डिस्कशन करबा फ्लड प्लेन्स, रोलिंग अपलैंड एंड प्लेट्यूज। आम क्लास 2 रे जो आम फिजिकल डिवीजन ऊपर डिस्कशन करथिले जार 5टी पार्ट थिला सेथुर आम ऑलरेडी 2टी कवर कर सारिछे। सो क्लास 2 रे आम कवर कर सारिछे आपनकर जेमति प्लेन्स ऊपर हम डिस्कशन करछे, कोस्टल प्लेन्स हो, देन आमर लास्ट क्लास में डिस्कशन करिचे ऑलरेडी माउंटेन्स एंड हिल्स ऊपर। सो आउ बाकी जो रही आपनकर फ्लड प्लेन्स, रोलिंग अपलैंड एंड प्लेट्यूज विषय में आज डिस्कशन करवा। देखो ये जो ग्राफटा आपनकर निहाती मन पड़ो आपको क्लास 2 रे आपको ये ग्राफटा आपको कही देखी जो थे कि आपंकर जमती कि आम ओडिशा रे जो आम लेवल मापुचे कि कौटा कौ हाइट रही है आपंकर कौट रोचे आम हाइटा कौ लेवल मपा हो ना आपंकर सी सरफेस उपर माने धन्य तो यहाँ आपंकर वे ऑफ बेंगल रहा सी रहा आपंकर तार सरफेस माने उपरी भागरू आपंकर हाइटा सब मपा जाए। तो सहीठू आम जो देखीचे आम 5टा स्टेप आम भाग करते स्टेप 1, स्टेप 2, स्टेप 3, स्टेप 4 एंड स्टेप 5 जो थे कि स्टेप 1 थिला अप टू 75 मीटर पर्यंत जोटा थिला हमर कोस्टल प्लेन्स बोली आम कहते जोटा कि आम ऑलरेडी कवर कर क्लास 2 रे। ओके तापर रही आमर 75 मीटर रु आपनकर 153 मीटर पर्यंत जोटा रोचे जो हाइटा रोचे सी लेवल रु ताको आम कहे फ्लड प्लेन्स बोली कहचे। कौन कहे ना फ्लड प्लेन्स जोटा कि आज आम डिस्कशन करवा। देन हूँ आपनकर 153 रु 305 मीटर पर्यंत जोटा हाइट रोचे सी लेवल रु नुह जे यू सी लेवल आमको मापिया पड़ो। तो सेटा आम कह रोलिंग अपलैंड से आज डिस्कसन करवा कौ जगह आपंकर रोलिंग अपलैंड गुड़िक सब रही। देन हूँ आपंकर 305 रु 610 मीटर जोटा रहा आप प्लेट्यू कहे। देखो प्लेट्यूर एक्चुअली मैक्सिमम सेमती किसी एक्चुअली हाइट न थाए किंतु ओनली फॉर ओडिशा रे आम मैक्सिमम 610 मीटर पर्यंत नहीं पार्चे कहीं 610 मीटर रु अधिक हाइट रे प्लेट्यू अच्छी जमीक पैमेरी आपंकर गोटे एग्जांपल। ओके देन हूँ आपंकर नियर आपंकर 1000 मीटर पाखापाखि आपंकर जोटा रोचे कि अधिक मीटर जो हाइट रहा है आपंकर माउंटेन्स हिल्स कहे जोटा कि प्रीवियस क्लास में ऑलरेडी डिस्कशन कर सारी। सो आज क्लास में डिस्कशन करवा 3टी उपर गोटे हूँ आपंकर फ्लड प्लेन्स, रोलिंग अपलैंड एवं प्लेट्यूज उपर आज डिस्कशन करवा। देखो आम फास्ट फ्लड प्लेन्स उपर आम डिस्कसन करवा। तो फास्ट मन पकातु कि आपको से क्लास 2 रे ही आपको कही कि फ्लड प्लेन्स कौन। देखो धरी नियंतु आपको जस्ट टिके एग्जांपल देदेवी तापर आपको आगू बढ़िबा। धरी नियंतु एटा आपनकर रिवर जाउची। ओके एटा धरी नियंतु आपनकर रिवर धरी नियंतु आपनकर महानदी रिवर। महानदी रिवर रे आपन कोन होउची ना फ्लड आसिला आपनकर फ्लड माने आपनकर बन्या आसिला। ओके तो जिते फ्लड आसूची से कौन करुच्ची नुहे जे जिते फ्लड आसूची नुहे जे आमर केवल नदी भितर पानीटा जीव सेमती किसी माने नहीं सी कौन करे ना तार चतुर्पार्श्व थी दुई पट साइड्रे पानी गुड़ा एमती कौन करे ना माड़ी माड़ी जाए बा माड़िकी जाए पानी हाँ कि नहीं आप एमती देखिए बा ता दुई पट साइड्रे पानीटा भर्ती होगी माड़िकी जाए। तो एमती जीवा फल कौन हम ना नदीर साइड्रे जो माटी गुड़िक सब रही माटी गुड़िक जो सब रही ये कौन करे से फ्लड साहाଯ୍य कौन फ्लड द्वारा कौन हुए से माटी गुड़िक सब भसेक नहीं चले। ठीक अच्छे तो भसेक नहीं जीवा फल कौन हम किसी किसी स्थान में से नदी कूलर किसी किसी स्थान में से कौन हुए से माटी गुड़ाक नहीं से कौन करे डिपोजिशन कर दे कौन कर दे डिपोजिशन कर दे। तो से गुड़ाक आम कहे फ्लड प्लेन से कहे। तो से गुड़ाक मैक्सिमम हाइट आपंकर रहिबो ना आप मिनिमम रहिबो 75 मीटर रु आपंकर मैक्सिमम 153 मीटर कौटू मापिया पड़ो आमको ना आपंकर सी सरफेस उपर बा सी उपरी भाग उपर आम जदि मापिबा जो हाइट गुड़ाक आपंकर 75 रु 153 मीटर पर्यंत रहिबो देखियो सेगुड़ा हूँ आपंकर फ्लड प्लेन सेगुड़ा कौन सब फ्लड प्लेन्स। तो आम देखिए मेजर फ्लड प्लेन्स आम ओडिशार मेजर फ्लड प्लेन्स कौटी कौटी सब डिपोजिट होगी बा से फ्लड द्वारा माटी गुड़िक डिपोजिट होगी फ्लड प्लेन्स एकाकर अच्छी आम सेगुड़ा डिस्कसन करवा जाना। फास्ट हूँ बारिपदा फ्लड प्लेन्स। तो देखो बारिपदा फ्लड प्लेन्स हूँ फास्ट गोटे मेजर आपंकर फ्लड प्लेन्स कौटी अच्छी से देखो। तो यहाँ हूँ आपंकर ओडिशा मैप आपंकर सामने अच्छी ओडिशा मैप। तो ओडिशा मैप अनुसार आम फाइंड आउट करवा। ओके तो मुझे आपको हाइलाइट कर दिए मैपटा आपको सो दैट आपको इजी हम देखापी। ठीक अच्छे यहाँ हूँ आपंकर ओडिशा मैप। तो आम जब बारिपदा को फाइंड करवा तो निश्चित भाव में आप देखिए ये बारिपदा आपंकर रहिबो। ओके तो से कौन कौटी रही फ्लड प्लेन्स आपंकर कौटी रही ना बुढ़ाबलंग जो आप रिवर रही मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट जो आपंकर बाहरी बुढ़ाबलंग रिवर से तार यहाँ गोटे हूँ फ्लड प्लेन्स। ताने आप बुढ़ाबलंग रिवरटा को आम फाइंड आउट कर बुढ़ाबलंग रिवरटा आप देखो ये देखो
ओके यहाँ हूँ आपंकर बुढ़ा बलंग तो आपंकर मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट यहाँ हूँ मयूरभंज रिजन जोटा आपंकर बुढ़ा बलंग रिभरटा बाहर आम प्रीवियस क्लास में पढ़ी आप भलसे भाव में ऑल क्लास देखी ना मुझे रिक्वेस्ट करी कि आप सब क्लास गुड़ाक सीरियल वाइज देखी दिंतु सो दैट इजी हम गुड़ा बुझापी तो ये जो रिजन जो बुढ़ा बलंगर आसूँ ये बुढ़ा बलंग साइड में आपको जो फ्लड हुए ना ये बुढ़ा बलंग स्लाइड में कौन हुए ना सब माटी गुड़ाक सब डिपोजिशन हो जाए तो सहीटा हूँ गोटे आपंकर बारिपदा रिजन आपंकर माटी आपंकर सब कौन हो डिपोजिशन होगी रही ओके मन रहा तेणु बारिपदा फ्लड प्लेन्स आपंकर कौ नदी कूल रही आपंकर बुढ़ा बलंग नदी द्वारा होती बुढ़ा बलंग नदी द्वारा से फ्लड प्लेन्सटा होती जोटा कि आपंकर मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट जो बुढ़ा बलंग बाहर तार पाखु आपंकर बारिपदाटी जाकि डिपोजिशन होती क्लीयर गोटे पाइले सेकेंड बुझा तापर देखो सेकेंड हूँ आपंकर आनंदपुर सेकेंड जा आनंदपुर आनंदपुर फ्लड प्लेन्स ओके तो आनंदपुर फ्लड प्लेन्स आपंकर कौटी रही ना आपंकर रही बैतरणी नदी आपंकर बैतरणी नदीर से फ्लड ओके तो आम जब देखा बैतरणी नदी ताले कौटी आई ना आपंकर केउंझर डिस्ट्रिक्ट केउंझर रिजन आम काली पढ़ीचे बैतरणी तो आम जब देखा बैतरणीटा आप बाहर कहूँ बैतरणी नदीटा को आम जब फाइंड करवा तो देखो यहाँ हूँ आपंकर बैतरणी ओके देखूँ ओके यहाँ हूँ आपंकर बैतरणी तो बैतरणी देखो लिखाई तो बैतरणी यहाँ हूँ आपंकर ये केउंझर अच्छी ओके तो केउंझर रिजन रे आपंकर रही कौन ना आनंदपुर फ्लड प्लेन्सटा आपंकर रही मन रख देखो थर्ड हूँ आपंकर तालचेर तालचेर फ्लड प्लेन्स तालचेर फ्लड प्लेन्सटा आपंकर कौटी रही ना ब्राह्मणी नदीर से गोटे फ्लड ओके बा प्लेन्स ब्राह्मणी नदी द्वारा से ब्राह्मणी नदी आम कौटी बाहर ना आम अनुगुल रिजन आम काली पढ़ीचे ब्राह्मणी नदीटा आपंकर अनुगुल रिजन रही जोटे अनुगुल रिजन आप ब्राह्मणी नदीटा फाइंड आउट करूँ देखो यहाँ हूँ आपंकर ब्राह्मणी नदी देखो ब्राह्मणी नदीटा यहाँ हूँ आपंकर बैतरणी नदी ओके यहाँ हूँ बुढ़ा बलंग नदी आम पढ़ीचे आईटा हूँ आपंकर महानदी ठीक अच्छे ना नहीं यहाँ हूँ आपंकर ऋषिकुलिया नदी यहाँ हूँ आपंकर वंशधारा यहाँ हूँ आपंकर गुड़ा नागावली ठीक अच्छे नहीं तो ये जो ब्राह्मणी नदी ये ब्राह्मणी नदीर सेटा हूँ कौटा ना आपंकर तालचेर फ्लड प्लेन्सटा हूँ आप ब्राह्मणी नदीर जोटा कि अनुगुल भितर रही अनुगुल रिजन रही हूँ तार फ्लड प्लेन्स देखो ये आम जो आनंदपुर कथा कहते हैं आपको जूम कर देखो देखो यहाँ हूँ आनंदपुर ओके ये आनंदपुरटा आपंकर कौटी ना बैतरणी नदी पाखे आनंदपुर फ्लड प्लेन्सटा आपंकर बैतरणी नदी द्वारा होता है यहाँ हूँ आपंकर देखो बैतरणी नदी ठीक अच्छे से बैतरणी नदी द्वारा जो आनंदपुर फ्लड प्लेन्सटा आपंकर होती ओके से भाई आपंकर नेक्स्ट होता कौन तालचेर फ्लड प्लेन्सटा आपंकर ब्राह्मणी नदी अनुगुल जोटा आसाला ब्राह्मणी नदी यहाँ हूँ आपंकर ब्राह्मणी नदी ओके ब्राह्मणी नदी अच्छे अनुगुल डिस्ट्रिक्ट जोटा आसी द्वारा आपंकर कौन होती ना तालचेर फ्लड प्लेन्सटा आपंकर सृष्टि होती देखो एवं 4 रे कौन कहूँ 4 नंबर आपंकर रही भुवन भुवन फ्लड प्लेन्स भुवन फ्लड प्लेन्स आपंकर कौटू आना सी कौन आपंकर भुवन फ्लड प्लेन्सटा आपंकर से ब्राह्मणी नदीर से फ्लड प्लेन्सटा आपंकर कौटी से रही ना ढेंकानाल अच्छी आपंकर कौटी ना ढेंकानाल देखो यहाँ हूँ आपंकर ढेंकानाल यहाँ हूँ आपंकर ब्राह्मणी नदीटा ताने ये आपंकर रही कौन ना से भुवन फ्लड प्लेन्सटा आपंकर रही ओके देखो तापर हूँ 5 नंबर रे आपंकर आसुची सोनपुर सोनपुर फ्लड प्लेन्स आपंकर आसुची ओके 5 सोनपुर फ्लड प्लेन्स आपंकर कौटी रही महानदी आपंकर रही महानदी देखो फास्ट बाहर करिया आमे महानदी यहाँ हूँ आपंकर महानदी देन हूँ तेल नदी यहाँ हूँ आपंकर देखो तेल नदी ओके तापर हूँ आपंकर अंग अंग नदी देखो यहाँ हूँ अंग रिभर ओके तामाने ये 3टा जाकर फ्लड द्वारा आपंकर फ्लड द्वारा जो माटीटा डिपोजिशन होती सोनपुर रे सेटा हूँ आपन सोनपुर मान एरिया आपंकर ओके ये रहा कौन रहा आपंकर सोनपुर फ्लड प्लेन्सटा रहा नदी द्वारा महानदी रिभर द्वारा ओंग रिभर द्वारा एवं तेल रिभर द्वारा 3टाक नदीर फ्लड द्वारा या आपंकर कौन सोनपुर फ्लड प्लेन्सटा या देखो 6 नंबर हूँ आपंकर 6 नंबर हूँ आठगड़ आठगड़ फ्लड प्लेन्स आपंकर रही आठगड़ फ्लड प्लेन्स आपंकर कौटी रही ना कटक रही कौ नदी द्वारा से सृष्टि होती ना आपंकर महानदी द्वारा ओके महानदी कटक दे जाइए तेणु सेपट ऊपर मुंडू जो सब फ्लड कर जो माटी फाटी सब नहीं आसे कौटी डिपोजिशन कर दिए ना आपंकर कटक ठारे डिपोजिशन कर देछि है ओके बा कटक ठारे प्लेनटा अच्छी फ्लड प्लेन्सटा अच्छी ओके देन मुझे आपको मेजर ओडिशार मेजर फ्लड प्लेन्स विषय कहूँ ओडिशार मेजर फ्लड प्लेन्स विषय कहूँ ओके जोटा कि पाखापाखि 9टी फ्लड प्लेन्स विषय मुझे कहबी मुझे 6टी अलरेडी कवर कर सारी आउ 3टी ओके देखो
नंबर 9 आपंकर आसो कौन मालकानगिरी फ्लड प्लेन्स मालकानगिरी फ्लड प्लेन्स आप मालकानगिरीटा हूँ ये पोजिशन अच्छी आप मालकानगिरी समस्त जानते मालकानगिरीटा ये पोजिशन आपंकर कौन अच्छी मालकानगिरी तो आम से पोजिशन रे जदि देखा ताले कौटी अच्छी ना सिलेरु नदी द्वारा आपंकर सृष्टि होती कौन फ्लड प्लेन्सटा आपंकर सिलेरु रिभर द्वारा आपंकर मालकानगिरी फ्लड प्लेन्सटा सृष्टि होती तो सिलेरु नदीटा आपंकर कौटी अच्छी ना देखो ये सिलेरु नदी ये सिलेरु नदी द्वारा जिते फ्लड आसे से जो माटीटा भासिक जाए डिपोजिशन कौटी होती ना आपंकर मालकानगिरी रिजन रे तो से आपंकर फ्लड टी होती ओके तो ये थिला आपंकर 9टी मेजर फ्लड प्लेन्स ऑफ ओडिशा ओके मुझे आपको 9टी मेजर पॉइंट बर्तमान टिके नोट उपर ओवरलुक करदेवा सो दैट टिके इजी हो जहाँ भी पढ़ले मैप द्वारा मन रहिबो देखो आम पढ़ले फास्ट बारीपदा फ्लड प्लेन्स पढ़ले जोटा आपंकर बुढ़ाबलंग रिभर रू आसी मयूरभंज देन हूँ आनंदपुर फ्लड प्लेन्स पढ़ले जोटा आपंकर बैतरणी रिभर बा केउंझर रू बाहरी देन हूँ आपंकर तालचेर फ्लड प्लेन्स पढ़ले आपंकर ब्राह्मणी रिभर अच्छी देन हूँ भुवन फ्लड प्लेन्स पढ़ले जोटा आपंकर ब्राह्मणी रिभर द्वारा मतलब ढेंकानाल ठार अच्छी आपंकर से फ्लड प्लेन्स ओके तापर आम पढ़ले कौन पढ़ले ना सोनपुर फ्लड प्लेन्स विषय में पढ़ले जोटा कि महानदी तेल एंड ओंग 3टा रिभर मिश्रण द्वारा 3टा रिभर द्वारा आपंकर सोनपुर ठारे फ्लड प्लेन्सटा होची देन हूँ आठगड़ फ्लड प्लेन्स आपंकर कटक ठारे होची कहा द्वारा महानदी रिभर द्वारा देन हूँ आस्का फ्लड प्लेन्स आपंकर ऋषिकुला नदी द्वारा होची कौटी आपंकर ना आउट हूँ 12 रिभर्स गंजाम डिस्ट्रिक्ट आपंकर ओके देन हूँ रायगड़ा फ्लड प्लेन्स आपंकर नागावली एंड बंशधारा 2टा नदीर सम्मिश्रण में आपंकर होची रायगड़ा फ्लड प्लेन्स देन हूँ लास्ट हूँ मालकानगिरी फ्लड प्लेन्स आपंकर सिलेरु रिभर द्वारा आपंकर सृष्टि होची फ्लड प्लेन्स ये था आपंकर 9टी मेजर फ्लड प्लेन्स ऑफ ओडिशा ओके एबे चलतु जी आम देखा रोलिंग अपलैंड्स विषय द वेस्टर्न रोलिंग अपलैंड्स हैव हाइट वेरिंग फ्रॉम 153 मीटर्स टू 305 मीटर्स आपंकर 153 मीटर रू 305 मीटर भीतर जो हाइटा रही कौटू ना आपंकर सी लेवल बा सी सरफेस उपरको जो हाइटा रहा आपंकर केते 153 रू 305 मीटर भीतर रहा को हाइटा ना रोलिंग अपलैंड गुड़िक रोलिंग अपलैंड मु पिक्चर आपको देखी जोटा कि जस्ट आपको उच्चा उच्चा पहाड़ भाया देखा जाते आप देखिए उच्चा पहाड़ देखा पहाड़ तो नहीं उच्चा स्थान देखा पुणी नीचा स्थान उच्चा स्थान नीचा स्थान एमती देखा किंतु एगुड़ा आम पहाड़ नुह एगुड़ा जस्ट टिके हाइट रते हाइट ना आपंकर मात्र 305 मीटर बिलो एवं 153 मीटर उपरकू रहिबो ओके जदि आमर एडा को आम कहीपर पहाड़ कहीं पहाड़ हाइट आपंकर नियर अबाउट आपंकर 1000 मीटर एभव रहिबो ठीक ना किंतु एटा 305 मीटर मैक्सिमम रोची तो सेगुड़ा आम रोलिंग अपलैंड बोली आम ताको कहबा ठीक अच्छे तो रोलिंग अपलैंड पिक्चर मुझे आपको देखी आई होप समस्त मन थी तो देखा को जगार आम रोलिंग अपलैंड गुड़िक सब अच्छी ओडिशार तो फास्ट देखो रोलिंग अपलैंड फास्ट आम देखा द रायरंगपुर रोलिंग अपलैंड तो रायरंगपुर रोलिंग अपलैंड कौन को दिस रीजन इनकम्पासेस द नॉर्दर्न पार्ट ऑफ द मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट आप देखो मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट नॉर्थ साइड रे मान उत्तर साइड रे आम देखा पाइबा क्या ना रायरंगपुर रोलिंग अपलैंड गुड़िक रोलिंग अपलैंड मैंने कही आपड़ी ऊपर गड़ीजे उठीजे गड़ीजे एमती थी आपंकर हाइट से एरियाटा एमती थी ना आम कहीपर पहाड़ ना आम समतल बोली कहीपर हाइट के 153 रू आपंकर 305 भितर हाइटा थी एमती रोल पूरा गड़ी थी रोल भाई बुझे उठी गड़ी तार मझे आपंकर जाइए देखूँ सुवर्णरेखा बेसिनटा आप सुवर्णरेखा रिभरटा जाइए बर्तमान जाकि देखा मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट फास्ट फाइंड आउट करवा देन तार उत्तर को जावा उत्तर पट नॉर्थ साइड में देखा रायरंगपुर रोलिंग अपलैंड आम पाइबा तो फास्ट आम देखा टे ओडिशा मैप को जावा देखो ये हूँ आपंकर मयूरभंज ओके ये हूँ मयूरभंज रिजन तार उत्तर पटे माने यही पटे रहा ये देखो यहाँ हूँ आपंकर कौ नदी ना सुवर्णरेखा आम कहे सुवर्णरेखा ये देखो सुवर्णरेखा जाइए आपंकर ओके ये बाहर तो ये सुवर्णरेखा आप जो मयूरभंज ता माने ये आम पाइबा कौन ना आपंकर ये आम पाइबा आपंकर से रोलिंग अपलैंड आम पाइबा ओके बुझीपारे रोलिंग अपलैंड को ये पाइबा है तेनाली फास्ट रोलिंग अपलैंड आपंकर कोटा रहा ना रायरंगपुर रोलिंग अपलैंड सेकेंड जी देन हूँ आपंकर केउंझर रोलिंग अपलैंड आप देखो ये केउंझर रिजन में आम गोटे अपलैंड पाइबा सेटा कौटी होची ना केउंझर रोलिंग अपलैंड आपंकर बैतरणी रिभर पाखे बैतरणी नदी देखो यहाँ हूँ आपंकर बैतरणी ओके तो ये गोटे रोलिंग अपलैंड पाइबा ये एरिया में गोटे रोलिंग अपलैंड पाइबा देन हूँ आपंकर केउंझर पर रायरंगपुर पानपोस अच्छी राउरकेला बुझीपार तो राउरकेला आप राउरकेलाटा को फाइंड आउट ना आम बाहर करदे राउरकेला आम पढ़ी रायरंगपुर देखो यहाँ हूँ रायरंगपुर ता माने ये आपंकर देखो ये एरिया एमती थी
এই এরিয়ারে এমতি থিব গোটে रोलिंग अपलैंड ओके तापर हूँ आपंकर द बरगड़ अपलैंड द बरगड़ अपलैंड आपंकर देखूँ बरगड़ डिस्ट्रिक्ट आम जारी यहाँ हूँ बरगड़ ओके ये बरगड़ डिस्ट्रिक्ट आम गोटे पाइबा कौन रोलिंग अपलैंड पाइबा तापर देखूँ बरगड़ डिस्ट्रिक्ट पर आम पाइबा बलांगीर बलांगीर टिटलागढ़ पाटनागढ़ अपलैंड पश्चिम में आप बलांगीर बरगड़ पर आप बलांगीर ओके बलांगीर पर आप टिटलागढ़ टिटलागढ़ देखो कौट अच्छी टिटलागढ़ आप देन हूँ आपंकर पाटनागढ़ ओके बलांगीर पाटनागढ़ यहाँ रही आप बलांगीर पाखे गोटे अच्छी पाटनागढ़ ये मेंशन ना कि ये पाखे रहा आपंकर बलांगीर से तेणु यही पाखे आम गोटे पाइबा कौन रोलिंग अपलैंड एमती आम गोटे पाइबा रोलिंग अपलैंड पाइबा ओके तापर हूँ आपंकर बलांगीर गला देन हूँ भवानीपाटना अपलैंड भवानीपाटना अपलैंड देखो ये भवानीपाटना आप कलाहांडी भवानीपाटना अपलैंड आम से पाइबा कौन रोलिंग अपलैंड आपंकर मिल जाव कौटी ना आम भवानीपाटना ठारे ओके देन हूँ द आस्का रोलिंग अपलैंड आस्का हूँ आपंकर गंजाम गंजाम आस्का ये आपंकर रही कौन देखो ये आपंकर रही आस्का ये गोटे रोलिंग अपलैंड आपंकर रही ओके तापर हूँ रायगड़ा रोलिंग अपलैंड देखो यहाँ हूँ रायगड़ा यहाँ हूँ रायगड़ा रायगड़ा रोलिंग अपलैंड ये जो रायगड़ा रोलिंग अपलैंड आपंकर नागावली एंड बंशधारा रिवर भितर जाइए नागावली एंड बंशधारा ये आमर जाइए नागावली बंशधारा दुईटा नदी ये आपंकर जाइए ओके तापर हूँ आपंकर मालकानगिरी रोलिंग अपलैंड मालकानगिरी रिजन हूँ आपंकर ये मालकानगिरी रोलिंग अपलैंड आपंकर साबरी रिभर एंड हूँ आपंकर माछगुंड रिभर दुईटा भितर देखूँ साबरी रिभर अच्छी आपंकर ओके ये साबरी रिभर पाखे आपंकर अच्छी कौन ना आपंकर कौ ये जो अपलैंड देखुं ये अपलैंड हूँ आपंकर मालकानगिरी अपलैंड ओके ये हूँ लास्ट जोटा कि आपंकर कौ रिजन आसो ये जो दंडकारण्य आपंकर ये रही दंडकारण्य मालकानगिरी साबरी नदी कूल पाखरे आपंकर रहिबो दंडकारण्य दंडकारण्य रिजन रे आपनकर पाइबा कोन मालकानगिरी रोलिंग अपलैंड पाइबा ओके सो आम डिस्कसन कले फास्ट द रायरंगपुर रोलिंग अपलैंड डिस्कसन कले देन आम डिस्कसन कले केउंझर रोलिंग अपलैंड रायरंगपुर केउंझर तापर होची रायरंगपुर पानपसबा जो राउरकेला जोटा कहचे राउरकेला रोलिंग अपलैंड पढ़िले तापर आम देखिले बरगड़ अपलैंड पर देखिले बलांगीर टिटलागढ़ पाटनागढ़ तीन मिसी गोटे अच्छी से देखिले देन भवानीपाटना देखिले देन हूँ आस्का देखिले आस्का रोलिंग अपलैंड देखिले तापर आम देखिले रायगड़ा रोलिंग अपलैंड देखिले देन लास्ट आम देखिले मालकानगिरी रोलिंग अपलैंड आम देखिले ये सब ओडिशार मेजर अपलैंड गुड़िक बा रोलिंग अपलैंड गुड़िक आपण मैंने टिके मन रखिदे कि क्वेश्चन भी एमती आसीपारे क्वेश्चन आसो केमती धन्यंतु आपन को पचार मालकानगिरी रोलिंग अपलैंड आपंकर केउंठी रही ना आपंकर एमती पके केउ रिभर पाखे रही आपंकर साबरी एवं माछकुंड बेसिन पाखे आपंकर रही कौ आपंकर रिजन रे ना आपन दंडकारण्य रिजन आपंकर रही तेणु आप समस्त टिके नोट उपर फोकस करेंगे जो नोटा मुझे बनई पीडीएफ ऑलरेडी टेलीग्राम रे शेयर कर देछि टेलीग्राम समस्ते जॉइन हो डिस्क्रिप्शन में लिंक रही टेलीग्राम समस्ते जॉइन हो आई होप आप शेयर करदे ओके तो देखो आम बर्तमान सेंट्रल प्लाट्यू विषय बर्तमान डिस्कसन करवा सेंट्रल प्लाट्यू माने आपन देखो आम पढ़ी फास्ट यहाँ सी लेवल उपरको जो 75 अप टू 75 मीटर पर्यंत रहा है आपंकर कौन रहा प्लेन्स प्लेन्स पर आप 75 रू 153 मीटर रहा आपंकर फ्लड प्लेन्स जो 153 रू 305 मीटर रहा आपंकर रोलिंग अपलैंड 305 रू जोटा एभव रहा सेटा हूँ आपंकर कौन रहा रोलिंग जो आम प्लाट्यू प्लाट्यू माने मालभूमि कौन रहा मालभूमि तो मन रखु ये जो 610 मीटर कथा कहूँ ये 610 मीटरटा केवल ओडिशा रे कहीं ना आप देखो जो सेंट्रल प्लाट्यू गुड़िकर हाइट 610 नुहे ताठू अधिक किंतु आम 610 ये कहूँ केवल ओडिशा रे 610 मीटर भितर अच्छी आम जब कह पामिर गोटे कौन प्लाट्यू ओके तो तार हाइट आप देखो केते तार हाइट बा मीटर रही मतलब कमेंट बॉक्स रे जनातु ठीक अच्छे ना तार निहाती पाखे आप 4000 समथिंग केते रही तार हाइट बा मीटरटा रही हाइटा तो जब 4000 पाखापाखि तार रही हाइट रही 610 मीटर आम केमती कहीपर मैक्सिमम किंतु ओडिशा रे 610 मीटर पर्यंत आपंकर प्लाट्यूर हाइट रही तेणु से अनुसार जेहेतु ओडिशा रे पढ़ुचे ओडिशा विषय कथा ओके तो देखो सी कौन कहूँ द प्लाट्यूज आर पार्ट ऑफ द ईस्टर्न स्लोप्स ऑफ द ईस्टर्न घाट ईस्टर्न स्लोप गुड़ा हूँ आपंकर प्लाट्यू ठीक अच्छे जार हाइट रही है 305 610 मीटर रे एबे देखिए ओडिशा रे केतेटा प्लाट्यू सब रही आसतु से विषय टिके डिस्कसन करदबा देखो फास्ट हूँ आपंकर पानपोस माने आपंकर एबे पढ़ी राउरकेला ओके तो फास्ट पानपोस केउंझर राउरकेला केउंझर एवं पालाढ़ा प्लाट्यू ये तीन टाक
पाखे जो रही प्लाटूटा रही है कौन ना कंप्राइज द अपर बैतरणी आपंकर बैतरणी नदीर उपर भाग में कैचमेंट बेसिन इन द नॉर्दर्न पार्ट ऑफ द स्टेट आपन देखो ये जो स्टेट आपंकर रहा राउरकेला केउंझर यहाँ हूँ आपंकर केउंझर यहाँ पर राउरकेला जो यहाँ ओडिशा मैप एमती धरवा ठीक ना नहीं तो ये रिजन आपंकर पाइबा कौन प्लाटूटा आपंकर पाइबा ओके ठीक अच्छे तो कौट प्लाटूटा ना पानपोष केउंझर पालाढ़ा प्लाटूटा आपंकर पाइबा देन सेकेंड रोचे आपंकर कौन नवरंगपुर जयपुर प्लाट्यू नवरंगपुर जयपुर प्लाट्यू ता मझिरे जो प्लाट्यूटा रोची जोटा कंप्राइजेस द साबरी बेसिन इन द सर्दर्न पार्ट ऑफ द ईस्ट सॉरी स्टेट ओके साबरी बेसिन इन द सर्दर्न पार्ट ऑफ द स्टेट आपनकर नवरंगपुर जयपुर रो सर्दर्न आपनकर साउथ पार्ट रे आपनकर रही कौन ना आपनकर ये प्लाट्यूटा आपनकर रही देन हूँ सुनाबेड़ा प्लाटूटा आपंकर कौटी रही ना छत्तीसगढ़ नुआपड़ा बॉर्डर में रही आपंकर बॉर्डर में रही प्लाटूटा देखो मुझे मैपटा देखी दूसरी आपको देखो यहाँ हूँ आपंकर छत्तीसगढ़ यहाँ हूँ आपंकर नुआपड़ा ओके ये जो भागटा रहा ये जो प्लाटूटा आपंकर देखा यहाँ हूँ आपंकर छत्तीसगढ़ नुआपड़ा प्लाटू ओके मन रहा तीन टा प्लाटू विषय आपंकर ओडिशा रे आपको कहली मेजरली तीन टा प्लाटू देखा जाए ओडिशा रे गोटे हूँ फास्ट पानपोष केउंझर पालाढ़ा प्लाटू देन हूँ नवरंगपुर जयपुर प्लाटू देन हूँ सुनाबेड़ा प्लाटू एमती तीन टा प्लाटू ओडिशा रे देखा जाए क्लियर सो आज आम डिस्कसन कले जोटा कि आपंकर फास्ट आम पढ़ले फ्लड प्लेन्स विषय पढ़ले देन हूँ रोलिंग अपलैंड विषय पढ़ले ओके तापर आम पढ़ले प्लाट्यूज विषय पढ़ले तीन टाइम पढ़ले आगुरी आम पढ़ी प्लेन्स विषय पढ़ी देते जोटा कि आम कोस्टाल प्लेन्स इत्यादि देन प्रीवियस क्लास पढ़ते माउंटेन्स एंड हिल्स विषय पढ़ते सो फिजिकल ओडिशा फिजिकल डिवीजन जो पार्टा था 5टी पार्टा जो था ऑलरेडी कवर हो गला आउ भी जहाँ रहा सिलेबस रही आम बहुत कम दिन भितर कंप्लीट करदे तापर मझे मझे अलग किसी टपिक जमी ओडिया ग्रामर हो कि हिस्ट्री पॉलिटी ट्राए कर आलोचना करवा ओटीटी सरला आम बाकी सब इंडियन जियोग्राफी इंडिया जियोग्राफी आम कम्प्लीटली आसवा टपिक नहीं कि सो आई होप आज वीडियो बहुत हेल्पफुल आपको होता तो वीडियो भल लगी आपको निश्चित भाव में कौन करेंगे गोटे शेयर करेंगे आप सांगसाथी मानक शेयर करूँ और भल लगी गोटे कमेंट दिंतु पॉजिटिव कमेंट दिंतु आज जब किसी रेक्टिफायर करार अच्छी मत आपने सजेशन करेंगे नो प्रॉब्लम किसी असुविधा नहीं आप देपारे और गोटे वीडियो को लाइक करेंगे सो थैंक यू सो मच।